बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज पुणी आसूची लघुचाप बढ़ला बात्या भय बढ़ तापमात्रा कम शीत सेपटे राज्य हेब प्रबल वर्षा एने सतर्क सूचना कौन कहूँ पाणीपाग विभाग जाना डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतो जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछोते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज पुणी डराउछि बात्या पुणी आसुछि बड़ लघुचाप 22 तारिख बेलू दक्षिण पूर्व बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होवार संभावना समुद्र भितर पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी घनीभूत होई 24 तारिख बेलू दक्षिण बंगोपसागर केन्द्रीय अंचल में अवपात परिणत होवार संभावना परवर्ती 48 घंटे गतिर दिग बजाय रखा सहित दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आहरी घनीभूत होगा संभावना रही लघुचाप प्रभाव में उपकूल और दक्षिण ओडिशा रे वर्षा संभव रही तेज अबल में लघुचाप आसुथारु बात्या आशंका जदिव लघुचाप अवपात परिणत होगा केते शक्तिशाली हेब केउं पथरे आगक बढ़ स्थलभाग को माड़ी आसब कि एने कौन स्पष्ट सूचना मिलना किंतु असमय लघुचाप सृष्टि होता बात्या हेबार आशंका सृष्टि होउछि जो समय हाड़भंगा शीत हेबा कथा से समय लघुचाप हेबा जलवायु परिवर्तन एक संकेत बोली कहुछि बर्तमान नवेम्बर मास चली एही समय प्रबल शीत अनुभव हेबा कथा किंतु बर्तमान से भली शीत पड़ नथिबा बेले बात्या आशंका सृष्टि होइछि जहा एक चिंतार विषय पलटिछि तेबे अमेरिक पाणीपाग वैज्ञानिक जासन निकोलसଙ୍କ पूर्वानुमान जदि सप्ताह शेष आड़क दक्षिण बंगोपसागर सृष्टि हो लघुचाप तेज आसंता सप्ताह शेष में यह घूर्णिझड़ परिणत हो झड़ आंध्र मुहां हो पारे बोली से आकलन कर भारत में अनेक पाणीपाग विशेषज्ञ बात्या आकलन कर जदि बात्या आसे तेज तार ना रनियार भारत महासागर बात्यार नामकरण पक्षरे एथर यूए तरफ ना रहिबो सेपटे अमेरिक पाणीपाग मॉडल जीएफएस अनुमान करिछि नवेम्बर 26 कि 27 बेलू बंगोपसागर बात्या सृष्टि हो यह नवेम्बर 29 बेलू उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल दे अतिक्रम करने संभव रही सेपरी यूरोपीय मॉडल ECMWF पूर्वानुमान करिछि नवेम्बर 25 बेलू बात्या सृष्टि होपारे एपटे आसुछि बड़ वर्षा 22 रु प्रबल बर्षिब दक्षिण पूर्व बंगोपसागर आसंता 22 तारिख एक लघुचाप सृष्टि होवार संभव रही यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति कर घनीभूत होवार आशंका रही 24 तारिख बेलू दक्षिण बंगोपसागर केन्द्रीय अंचल में यह अवपातर रूप नहीं पारे यह पश्चिम उत्तर दिग को अग्रसर होता बेले परवर्ती 48 घंटे गतिर दिग बजाय रखा सहित दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आहरी घनीभूत हो पारे बोली पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना मिली एपटे उपकूल और संलग्न जिलागुड़िक प्रबल वर्षा हो पारे आज राति सुधा राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री वृद्धि पाई 25 तारिख पर्यंत अपरिवर्तित रहिबो 26 तारिख राति विभिन्न स्थान में 2 ରୁ 4 डिग्री पुणी बढ़िबो एवं शीत कमिबो अन्य पक्षरे राज्य में शीत लहरी सामान्य कमिछि सेमिलीगुड़ा में राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 7.1 डिग्री रेकर्ड होइछे कंधमाल जिला घु उदयगिरी में 7.7 दारिंगबाड़ी में 8.5 फुलबाणी में 9 अनुगुल में 10.6 भवानीपाटना और नवरंगपुर में 11 चिपिलिमा में 11.2 झारसुगुड़ा में 11.6 कोरापुट में 12 डिग्री रही कटक सहर में तापमात्रा 14.4 और भुवनेश्वर में सर्वनिम्न तापमात्रा 15.2 डिग्री रही